हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के एक और नए ब्लॉग में। तो आज जो है हम लोग 2 BS दे रहे हैं, जो है ए प्लस का 218 5000 और इसमें जो है स्पीकर है 21 इंची 2500 वाट का स्पीकर लगा हुआ है। और इसका मॉडल नंबर एक बार फिर से आपको दिखा दूँगा आपको, ये सब 221 5000, क्योंकि इसको जो है नरसिंहपुर करेली के जो कस्टमर हैं वो वापस से आए हैं लेने के लिए। इनका सेटअप ये पुराना वो अभी भी रखा हुआ है, जो आज लेके जाएंगे भैया। तो उन्होंने ये 2 BS और परचेस कर लिया है। तो अभी हम उनको साउंड चेक कराते हैं और कस्टमर का रिव्यू हम लास्ट में दिखा दूंगा मैं आपको, भैया कस्टमर को कैसा लगा है बेस। तो अभी इसका साउंड चेक करते हैं फिर फटाक से। दोस्तों ये है क्लेरियन का 12000, तो इसी में हम लोग बेस चेक करने वाले हैं। तो हेडफोन यूज़ कर लीजिए और साउंड चेक को एंजॉय कीजिए गाइस। चालू करवा दो। हेलो दोस्तों, अभी मैंने लॉन्ग में जाके दिखाया आपको, अभी हम पास से भी देखते हैं इसको। हेलो दोस्तों, तो यही है अपने नरसिंहपुर वाले कस्टमर। क्या नाम भैया आपका? नितिन पटेल। और आपका भैया? अंकित राज। तो भैया करेली से आए हैं। तो आज भैया ने जो है ये ए प्लस का जो 2 BS ये भी परचेस किया है। पहले भैया ने ये 2 परचेस किए थे। तो इसका साउंड कैसा लगा भैया? एक नंबर भैया, एक नंबर लगा है। करेली देख के आए थे और सोच के तो वैसे नहीं आए थे बेस लेने की, और यहाँ जो हमने सुना तो उस हिसाब से हमने कहा चलो ले लो। अच्छा, अचानक से मूड बन गया भैया का, और हमने भैया को चेक भी कराया, बढ़िया लगा भैया को। आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना गाइस। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, और इसी तरह की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, वीडियो लाइक करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।